अस्सलाम वालेकुम। आज हमें रास्ते में रोड पे एक ऐसा कीड़ा मिला जो अपने लिए लकड़ी का घर बनाया होता है उसने, और साथ ही अपने जिस्म पे लिए फिरता है। इसको लॉक हाउस भी कहते हैं इसका, और ये दुनिया के नायाब कीड़ों में शुमार किया जाता है। हमने जब इसके करीब कैमरा लेके गए तो ये एकदम छुप गया, लिहाजा फिर हमने जूम करके इसकी वीडियो बनाई। और जब हमने इसकी लकड़ी को चेक किया तो ये बड़ी सख्त किस्म की लकड़ी पाएगी, यानी मज़बूत घर बनाता है ये अपना।